बेंगलोर से आए थे सर निरीक्षण के लिए। फिटर की क्रिएटिविटी देखकर ऐसा बोल देंगे सोचा नहीं था। राम राम मित्र, तो आज ऐसे हुई सुबह की शुरुआत। 80 की स्पीड में हम ITI पहुंच गए सनसनाट। ITI पहुंचते ही मैडम ने सभी को करवाया सिद्ध पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन, जिससे हमें फिटर के बाद इस कोर्स का भी सर्टिफिकेट मिल जाएगा। इसी बात पे मोहित हो गया खुश। फिर हम चले गए वर्कशॉप और बेंगलुरु से आ गए थे सर और मैडम निरीक्षण के लिए। फिटर की क्रिएटिविटी देखकर बहुत ही तारीफ की है सर ने। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगा फिटर बॉयज ने जो बेस्ट मटेरियल है उनसे बना डाली है राइफल और है अपने पास स्नाइपर। ये दो चीज जो है बहुत ही मेन है AK-47 जो कि चलती भी है। ये देखो मैं चला के दिखाऊंगा। इससे अपन इसमें छबड़ा डालकर किसी को निपटा भी सकते हैं। इसमें निपटाएंगे